आपका क्या हुआ है? हमारा पीछे पीठ में बहुत दर्द है। अच्छा, तो आप कब से दर्द है? आज 2 ढाई साल हो गया। 2 ढाई साल हो गया। दवा वगैरह किए थे? बहुत दवा करा है। तो भी आपको आराम नहीं आराम नहीं। मिला? अच्छा, क्या काम करते हैं? हमारा दुकान है दुकान आसनसोल में। है आसनसोल में। अच्छा, आपके कोई डॉक्टर वगैरह दिखाए थे क्या? डॉक्टर दिखाए थे। दवा भी खाए थे? 2 4 डॉक्टर दिखाए, दवा भी खाए, हेमोपैथिक भी खाए, अच्छा। हेमोग्लोबिन भी खाए, अच्छा, कोई रिलीफ नहीं है। तो आप हमको कहाँ से देखे? हम आपको यूट्यूब में देखें। अच्छा, पहले भी आपका क्या कुछ घर में मैं गया था, लग नहीं रहा, याद नहीं आ रहा सही में। नहीं, आप एक बार हमारे मम्मी को वो देखने गए थे अच्छा अच्छा अच्छा। आसनसोल। अच्छा अच्छा अच्छा। एक बार कराए, हमको टाइम ही नहीं मिल रहा आने के लिए। अच्छा आप अच्छा। हमको बुला रहे थे अच्छा तो अच्छा। अपना दुकान घर बंद करके बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लग गया तो हम लोग आए हैं अच्छा, ठीक आपके है। पास। ठीक है, कमर में दर्द है बोल जी। रहे हैं। ठीक है, हम जो है हम इनका एक्सरे अभी देख रहे हैं। तो एक्सरे में हमें साफ दिख रहा है कि इनका एक्सरे में जो L4 L5 और S1 जो है ज़रा सा हिला हुआ है। हाँ, तो आपके कमर के नीचे तरफ ही ज़्यादा पेन रहता है नहीं? एकदम बीच में ही। बीच में तो अच्छा अच्छा, कंटिन्यू 24 आवर्स पे। हर वक्त पेन रहता है? जी। अच्छा, ठीक है। यही चीज़ जो है उनका प्रॉब्लम है, और ज़्यादा कुछ नहीं है। इसकी वजह से पैर में भी पेन जाता है नहीं क्या? नहीं, कभी नहीं। पैर में नहीं जाता है, यही उनका जो है प्रॉब्लम है। ठीक है, मैं आपसे देख रहा हूँ। हाँ हाँ, आप पहले तो आप सीधा लेट जाइए, इधर माथा कीजिए। मैं आपका पहले लेग लेंथ थोड़ा देख लेता हूँ, लेग लेंथ देख लेता हूँ। हाँ, इनका जो है लेग लेंथ थोड़ा, ये लेग लेंथ भी अप डाउन है। पेट के बल लेट जाइए, पेट के बल लेट जाइए। हाँ, आ जाइए, घूम जाइए। देखिए, इनका लेग लेंथ जो है तो भी थोड़ा फैला हुआ है। ये पैर ऊंचा है और ये पैर, देखिए ये पैर नीचा है। आइए, हमारे व्यूअर्स जो देखना चाहेंगे, देखिए ये पैर इनका ऊंचा है और इस पैर थोड़ा नीचा है। तो बस इसकी वजह से इनको सेट करना है। अभी मैं देख रहा हूँ थोड़ा इनका यहाँ थोड़ा सा स्वेलिंग भी आया हुआ है। ये जगह पेन होती है? और थोड़ा नीचे। ये जगह, और थोड़ा नीचे दाबने से पता चलता है। ये जगह, और थोड़ा नीचे। ठीक है, ऐसी जगह नहीं दर्द हो। ये जगह पता नहीं चल रहा अभी? नहीं। वो जब आप झुकते हो तभी पता चलता है। हाँ। अच्छा, थोड़े आप खड़े हो जाओ, आ जाओ इधर, इधर आ जाओ। हाँ, अब झुको, आप झुको। हाँ, देखिए ये जगह थोड़ा ऊंचा नीचा है, ये जगह नीचा है, ये वाला थोड़ा ऊंचा है, थोड़ा सा हिला हुआ है। ठीक है, मैं इसके ऊपर खड़े हो जाइए स्ट्रेट। ऐसे जैसे स्टेप पे थोड़ा करते हो ना तो पेन होने लगता पेन कहाँ पर होता है? है। देखिए स्टेप पे थोड़ा उठे, हाँ, और पेन हो रहा है। ठीक है, वही जगह। ठीक है, मैं इसको सेट करने का कोशिश करता हूँ। ठीक है, बैठिए पहले। इस सब में क्या होता है, गर्दन से करने से आराम मिलता है। जाने दीजिए, जाने दीजिए, और जाने दीजिए, और जाने दीजिए। ठीक है, पेट के बल लेट जाइए, हाथ दोनों पीछे रखिए। पहले मैं इनका सिटी जंक्शन यानी सर्वाइकल एरिया मैं देखता हूँ। लंबा सांस लीजिए, यूज कीजिए, और लंबा सांस लीजिए, यूज कीजिए, और लंबा सांस लीजिए, यूज कीजिए।
इनका मसल जो है बैक साइड का काफ़ी स्टीफ है और थोड़ा स्टिमुलेट कर रहा हूँ मैं, स्टिमुलेट करके इनका बैक साइड बस। लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, फिर लंबा सांस लीजिए। इधर से लीजिए, अच्छा रहेगा उनको। पहले मैं इनका जो है बैक मसल ट्रैक्शन दूंगा, ट्रैक करूंगा। काका आराम लग रहा? हमको हो रहा है। हाँ हाँ लग तो रहा है, लग रहा है कुछ चल रहा है कि क्या क्या हाँ, है। उसमें कोरोना वायरस चल रहा है, हाँ? कोरोना वायरस चल रहा है। ठीक है। ये पैर छोड़ नहीं, सीधा रखिए, सीधा रखिए। लंबा सांस लीजिए, गमछा पहन लेता। वन फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, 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 हल्का छोड़ दीजिए, हल्का लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़िए सांस। अब सीधा होके लेट जाइए, सीधा लेट जाइए। हल्का पैर छोड़ दीजिए, एकदम हल्का छोड़ दीजिए, हल्का हल्का छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए। अब हमारे ओर घूम जाइए, वहीं रही, वहीं रही। ये हाथ को ऐसे रखिएगा और आइए सामने, और आइए, और सामने, और सामने, बस बस बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अब इधर माथा कीजिए, आप भी एक तरफ करवट होके उठाया कीजिएगा, है ना आपका। आइए और बस बस, और आइए, बस, और थोड़ा आइए, बस। लंबा पकड़े रहिएगा, हाँ लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर छोड़िए, फिर छोड़िए। हाँ,
अच्छा, अब खड़े हो जाइए थोड़ा सा। बंद कीजिए आप। और एल्बो खोल कर रखिए। बैठिए। तुलसी पत्ता लिए थे ठीक ठीक। और अटक गया। पत्थर। आप तो एक जगह खड़े रहिए। आप अपना शरीर हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। हाँ, पेन आ रहा है? हल्का है। लगभग 100 में कितना प्रतिशत का है? फिर भी 100 में कितना प्रतिशत? 20%। 100 में 20% घटा है। जी ये जगह जी। रुकिए रुकिए रुकिए, आप कुछ मत कीजिए, आप स्ट्रेट खड़े रहिए। हाँ, अब देखिए। पेन मैंने पेन है। जितना ज्यादा था वो घर में चल जाओ, घर में 5 20% और पेन है नहीं 20% दिया। हल्का हुआ। आप इतना झुका चल मत जाना। कीजिए अभी। हाँ, जिसके वजह से ये वाला हो रहा है। थोड़ा आप लेट जाइए पीठ के बल। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आप देखिए, उठ जाइए, करवट बदल के उठिए। जितना सारा पोर्शन झुकते उतना जबरदस्त मत झुकिए, थोड़ा सा कम झुकिएगा। हाँ हाँ, अभी दर्द है। दर्द है लेकिन कितना पोर्शन दर्द? दर्द कहीं 20% कम हुआ। 20% कम हुआ। ठीक है, ये और एक बार आपको मेरे को देखना पड़ेगा क्योंकि बस एक ही जगह पेन है बस वहाँ। अच्छा, घूम जाइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अभी बस ऐसे घूम के देखिए। बहुत कम हो गया। फिर भी कुछ और कम हुआ पड़े। 60% तक दिया। हाँ, अभी हो चुका है, अभी आ गया। ये और को मेरे को थोड़ा चलिए तो
चलिए थोड़ा जंप करके देखिए ऐसे। झुकने से एक पेन होता है, इस सब करने में ऐसे में भी कोई पेन कोई पेन नहीं। ज़्यादा देर तक खड़े रहें। और जैसे स्टेप का थोड़ा टानते हैं तो हल्का सा खिंचाव करता अभी है। अभी आ रहा, हल्का सा खिंचाव आ रहा है। लंबा करके हाथ उठाते स्टेप। हाँ खींचिए पत्ती पर। दर्द हो रहा, दर्द हो रहा लेकिन कम है, कम है, पहले से कम। फिर भी कितना परसेंट हो गया? 25-30% कम हो 100 में 30% कम हो गया। ठीक है, और एक बार मेरे को मौका आपको देना पड़ेगा। गया। हाँ, तो उसके बाद आपको ये आराम लगभग हो जाएगा। हाँ, थैंक यू। कुछ अभी जो आपके जो मैं बॉडी एडजस्टमेंट के दौरान जो क्रैकर का आवाज़ आ रहा था वो फेक था या ओरिजिनल था? ओरिजिनल क्यों ना क्यों कभी काफ़ी सारे व्यूअर्स बोलते हैं कि ऐसा नहीं होता है। हाँ, तो नहीं, कहीं तो- से आवाज़ निकाल करके उसको एक किया जाता है। आवाज निकल रहा था, हमारा बॉडी से निकल रहा, हमको तो एहसास हो रहा है कि आवाज निकल रहा है। मैंने कहीं से कोई फेक नहीं कर रहा। नहीं। थैंक यू, यही जानना बहुत जरूरी है। क्या ना अक्सर व्यूअर्स बोलते हैं कि ये फेक साउंड है, ओरिजिनल साउंड नहीं, इतना जोर जोर से साउंड नहीं निकलता है। फेक साउंड है, करवा के देखेंगे तब ना समझ में आएगा। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, थैंक यू।